हे गाइस, हैप्पी न्यू ईयर। तो आज हम लोग आए हुए हैं अभी चिड़ियाघर जू घूमने के लिए। तो अभी हम लोग चलिए चलते हैं, एंट्री वगैरह लेते हैं। काफ़ी भीड़ है, क्या बताऊँ मैं, देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा खचाखच बहुत भीड़ है। तो चलिए चलते हैं हम लोग अंदर, फिर दिखाते हैं आप लोगों को। ठीक है, तो फाइनली हम लोग पहुँच चुके हैं। देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पर एंट्री टाइम का। तो चलिए चलते हैं हम लोग अंदर, फिर एंट्री होता है, फिर दिखाते हैं आप लोगों को। क्योंकि इतना ज़्यादा भीड़ है यहाँ पर, वीडियो सही नहीं आएगा फोन पे।
गैस तो फाइनली हम लोग आ चुके हैं घर और बेटा लोग को कर दिए हैं चेंज। तो चलिए फटाफट हम लोग भी चेंज वगैरह करते हैं। और ये पानी पी के चले गए हैं मार्केट। अभी आइसक्रीम खाई है, वही आपको जीप दिखा रही है। इसका जीप पूरा ब्लैक ब्लैक हो गया, चॉकलेटी। इसका नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा है। तो चलिए चलते हैं किचन वगैरह जाएंगे, फिर चाहेंगे ये तो फिर चाय वाय बनाएंगे।